क्या आप जानते हो ये दुनिया का सबसे बड़ा प्लेन एंटीनोव है। ये प्लेन इतना बड़ा है जिसमें एक साथ 1500 से भी ज्यादा लोग आ सकते हैं। इस प्लेन की लंबाई 84 मीटर है और वहीं इसकी चौड़ाई 88 मीटर है और इस प्लेन में 6 टर्बो इंजन लगे हुए हैं। ये प्लेन इतना शक्तिशाली है जो एक ही बार में 640 टन वजन को एक साथ ले जा सकता है। वही इस प्लेन की स्पीड 850 किलोमीटर से भी परार है। लेकिन रूस यूक्रेन के युद्ध में ये प्लेन नष्ट हो गया है। इसके बाद पूरी दुनिया का सबसे बड़ा प्लेन एयरबस बेलुगा है, जो सबसे बड़ा कार्गो प्लेन है। इसका आकार एक बड़ी वेल जैसा है। यह प्लेन भारी से भारी सामान को दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक ट्रांसफर करता है।